You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go. You said. अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ ज़्यादा ठीक होंगे। तो गाइस आज मैं आ गया हूँ ऊपर अपने बाबा के दोस्तों के रूम में। मैं आपको उसका टूर करूँगा और ये पार्क बाबा ने कहा था ये डालना करूँगा। एंड आपको कलर दिखा रहा हूँ अपना रूम। आज बहुत गर्मी हो रही है। तो गाइस चले आए आ जाए गाइस। ये है मेरे बाबा का टूर और यहाँ पर हमने खिड़कियाँ लगाई हुई और यहाँ पर हवा बात होती है इसलिए। और ये केजी रखे हुए हैं यहाँ पर अगर ये तोता बीमार होता है तो यहाँ पर रख देते हैं। और मैं आपको तोते दिखाता हूँ। वो ब्लू और वाइट और डार्क ब्लू है, अल्पाइनो है वो। और ये पूरा सेटअप है और यहाँ पर पूरे 50 केजीज हैं। यहाँ पर पूरे 50 केजीज और यहाँ पर मेरे बाबा ने झूला लगाया हुआ है, लगाया हुआ है। ये देखें ऊपर भी लगाया है वहाँ पर। और यहाँ पर ये देखें, यहाँ पर बहुत सारे प्यारे प्यारे बच्चे। तो गाइस अभी मैं तोतों के लिए बाहर निकाल रहा हूँ, उठाएंगे हम उसको साफ करेंगे। फिर हम लोग डालेंगे, गंदे होने वाला अभी इसको खोल लें। ये खोल नहीं रहा, पता नहीं कहाँ है इसको दिया। तो मैं बाहर डाल लूँ, चला लेता हूँ थोड़ा खा लेंगे। You said never let me go. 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 You said तोते का बच्चा इतना प्यारा था। तो आपको दिखाता हूँ, आ जाओ। गाइस ये देखें इतना प्यारा बच्चा। ये देखें गाइस, अभी आपको वाइट वाला दिखाते हैं। वाइट वाला निकाल लो गाइस। ये देखें गाइस, इसकी रेड आँखें हैं, फुल लड़ाई। तो भाई एक और बच्चे है, वो रहा, वो देखें। एक और वो भी दिखाता हूँ आपको। ये रहा गाइस, ये ऐसे 2 बच्चे हैं। तो गाइस ये देखें, मेरा भाई भी जिद कर रहा है, इसको भी दिखा देते हैं। हाथ लगाओ, हाथ ये काटते हैं इसलिए हाथ